हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिल सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं बर्ड केयर चैनल। मैं हूं आपका दोस्त वसीम अहमद। आज हम जी बंद गोभी लाएँ अपने बर्ड्स को सॉफ्ट फूड में देने के लिए, तो इसे कद्दूकश करेंगे और अपने बर्ड्स को देंगे। आप इसके अलावा बंद गोभी के अलावा गर्मियों में अपने बर्ड्स को पुदीना भी दे सकते हैं, धनिया भी दे सकते हैं, कद्दू भी कद्दूकश करके दे सकते हैं। आप पालक अगर देना चाहें तो वो भी दे सकते हैं, लेकिन क्वांटिटी में बहुत कम। आज हम आप अपने बर्ड्स को ना कद्दूकश करके बंद गोभी देंगे, तो दिखाएंगे कि कद्दूकश करने के बाद इसकी शक्ल किस तरह की हो जाती है। बारीक बारीक कद्दूकश करेंगे। और ये 3 फूल मेरे पास पड़े हुए हैं, जिनमें से 2 आपको नज़र आ रहे हैं। एक मैं कद्दूकश कर रहा था अभी, तो मैंने कहा क्यों ना इस पर वीडियो बनाई जाए और आपको बताया जाए कि कद्दूकश किस तरह की जाती है और किस तरह बर्ड्स को कद्दूकश करने के बाद जो सैलड बनता है बंद गोभी, वो किस तरह बर्ड्स को देता हूँ मैं। और जब मैं बर्ड्स को ऑफ़र करूँगा तो वो भी आपको दिखाऊँगा कि बर्ड्स को बंद गोभी जब देता हूँ तो बर्ड्स कितने शौक से ये बंद गोभी खाते हैं। बर्ड्स के लिए गर्मियों में आप बंद गोभी सब्ज़ा दे सकते हैं, बड़ा ज़रूरी है। और अगर ज़्यादा गर्मी हो तो दिन में सुबह शाम आप इसे पानी से स्प्रे भी कर सकते हैं, जो बर्ड्स के लिए, बर्ड्स की हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी है। गर्मियों में बर्ड्स जो एक्सपायर होते हैं वो गर्मी की वजह से कम और गर्म लू लगने के ज़्यादा बीमार हो जाते हैं और एक्सपायर हो जाते हैं। आप अपने बर्ड्स को दिन में कम से कम 2 बार पानी ताज़ा चेंज करें। और पानी हमेशा कोशिश करें कि पानी हमेशा उन्हें मिट्टी के बर्तन में दें ताकि वो आराम से पानी पिएं। और मिट्टी में बर्तन का फ़ायदा ये होता है कि मिट्टी के में बर्तन के पानी ज़्यादा देर तक ठंडा रहता है और पानी अच्छा रहता है। और ठंडा रहने की वजह से बर्ड्स पानी पीते रहते हैं। और मिट्टी के बर्तन का फ़ायदा की ओर ये भी है कि बर्ड्स गर्मियों में मिट्टी के बर्तन के पास आके बैठ जाते हैं। बड़ी कनाली हो तो वो बहुत बेस्ट है, क्योंकि जब उसके पास बर्ड्स बैठेंगे तो वो ठंडी होती है और बर्ड्स को ज़्यादा गर्मी फील नहीं होती। तो कभी कद्दूकश करते हैं और दिखाते हैं कद्दूकश करके किस तरह की शक्ल बनती है इसकी, और फिर बताते हैं कि आपको वीडियो कैसी बनती है। अभी नहीं। ये देख कद्दूकश कर रहे हैं। ये कद्दूकश एक मिलता है बाज़ार से, बड़ा 100 रुपये का ये मिल जाएगा आपको। अगर आपके पास दूसरा है कद्दूकश है वो भी ठीक है, इससे भी आपको आराम से आप कद्दूकश कर सकते हैं। कद्दूकश करने के बाद ये शक्ल इसकी बन जाएगी गोभी की। क्योंकि मेरे पास फिंचेस भी हैं, बजरी भी है, और इसके अलावा बर्ड्स में लव बर्ड में कॉमन लटीनो फिशर वगैरह भी हैं, उनको भी दूंगा मैं। और हैंस में मेरे पास चूज़े भी हैं, मुर्गियाँ भी हैं, तो तमाम बर्ड्स को आप ये दे सकते हैं। और ये फिर इस तरह की शक्ल बारीक बारीक बन जाएगी, बर्ड्स बड़े शौक से खाएंगे। तो अभी जब हम ये कद्दूकश करने के बाद अपने बर्ड्स को देंगे तो वो भी आपको दिखाएंगे कि बर्ड्स कितने शौक से ये खाते हैं। इस तरह बारीक बारीक आप कद्दूकश कर लें। थोड़ा टाइम ज़रूर लगता है, लेकिन जब आपने बर्ड्स रखे हुए हैं तो उनकी खिदमत तो करनी पड़ेगी। और गर्मियों में बर्ड्स को सर्वाइव भी करवाना है, और जब सीज़न आएगा तो आपने उनसे अच्छी ब्रीड भी देनी है। ये मैंने 3 फूल मेरे पास पड़े हुए थे, जैसा कि आपको मैंने दिखाए थे। उनमें से एक छोटा इसी साइज़ का फूल को मैंने कद्दूकश किया है और अपने बर्ड्स को मैं दूंगा। क्वांटिटी में आप कम रखें और हफ्ते में ये आप 2 बार भी दे सकते हैं। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, बर्ड्स के लिए बड़ी ज़रूरी और हेल्थ के लिए बड़ा कारआमद चीज़ है ये। मैं तो अक्सर अपने बर्ड्स को देते रहता हूँ और हफ्ते में 2 बार दे देता हूँ, और बर्ड्स बड़े शौक से खा लेते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी। और अभी चलते हैं, ये कद्दूकश करने के बाद बर्ड्स को देंगे, फिर आपको दिखाएंगे कि बर्ड्स कितने शौक से खाते हैं। तो मैंने ऑफ़र कर दिया है, और चूज़े कितने मज़े से बंद गोभी को एंजॉय कर रहे हैं। चूज़े बड़े खुशी से खा रहे हैं। और जैसा कि आप देख रहे हैं, ये तकरीबन 35 दिन के चूज़े हैं और माशाल्लाह बड़े ज़बरदस्त। जैसा कि आप देख रहे हैं, इसमें 4 मेल और 2 फीमेल हैं। बड़े मज़े से एंजॉय कर रहे हैं और बंद गोभी को एंजॉय कर रहे हैं। चेक करें प्रमोद इनकी कितनी ज़बरदस्त प्रमोद हैं। इसकी चेक करें प्रमोद, कोको बेंटम की प्रमोद चेक करें।
माशाल्लाह 6 बच्चे और 6 के बच्चे 6 सर्वाइव कर रहे हैं माशाल्लाह। अल्लाह पाक से बस से बचाए। माशाल्लाह जरूर कहिएगा, अगर आपको चिक पसंद आए तो माशाल्लाह जरूर कहिएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने बजरी को भी ऑफ़र कर दी है और बजरी स्टेप बाय स्टेप आ रहे हैं और इन्जॉय कर रहे हैं बंद गोभी को। जैसा कि आप देख रहे हैं स्टेप बाय स्टेप बर्ड्स आ रहे हैं, स्टेप बाय स्टेप बजरी आ रहे हैं नीचे और बंद गोभी को एंजॉय कर रहे हैं। मैंने फर्स्ट टाइम दिए हैं, इस वजह से वो ज़रा नीचे आने में हिचका भी रहे हैं। अभी आप देखिएगा कि सारे बर्ड रफ्ता नीचे आ जाएंगे और बंद गोभी को एंजॉय करेंगे। स्टेप बाय स्टेप बर्ड आ रहे हैं, अपनी मर्जी से आ रहे हैं और एंजॉय कर रहे हैं बंद गोभी को। गर्मियों में बर्ड को आप ग्रीन फूड लाजमी दें, जिनमें से आप इन्हें बंद गोभी और कम क्वान्टिटी में पालक, पुदीना, धनिया अपने बर्ड को दे सकते हैं और वो बड़े शौक से खाएंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं बर्ड काफ़ी क्वांटिटी में नीचे आ चुके हैं और स्टेप बाय स्टेप बर्ड नीचे आते हैं। बर्ड की साइकिल है कि जब एक बर्ड नीचे आए तो उसके बाद देखा देखी दूसरा, तीसरा, चौथा, इस तरह स्टेप बाय स्टेप बर्ड नीचे आना शुरू होते हैं और अपनी मर्ज़ी से एंजॉय करते हैं सॉफ्ट फूड को। उम्मीद करता हूँ ये छोटी सी वीडियो आपको बड़ी अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है लाइक करें, सब्सक्राइब करें और जो दोस्त मेरे चैनल में नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलें ताकि नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे। अपना और अपने बर्ड को खूब ख्याल रखें। अस्सलाम वालेकुम, पाकिस्तान जिंदाबाद। जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने ये फिंचों को भी ऑफर किया हुआ है और फिंचें भी स्टेप बाय स्टेप नीचे आएंगी और तो खाने कर देंगी। ये वाइट पैरो है जो बहुत ज़्यादा डरती है और बहुत जल्दी डर के ऊपर भाग जाती है, लेकिन ये भी मैंने थोड़ा दूर से वीडियो बना रहा हूँ क्या कैमरा फोकस कर पाया आपको। ये पट्टे सारे पास मेरे थे 8 पीस हैं, जिसमें से 5 फीमेल और 3 मेल बने हैं। अभी अडल्ट हैं ये, यूँ ये और बड़े होंगे तो फिर इनकी ब्रीड भी देंगे, आपको ब्रीड भी दिखाएंगे। ज़ेबरा फिंचीज़ है, जैसा कि आप देख रहे हैं कि ज़ेबरा फिंची का मेल आ चुका है और वो बंद गोभी को एंजॉय कर रहा है, 7 ही फीमेल आ गई है। ये बर्ड ज़रा सेंसिटिव हैं और बहुत ज़्यादा डरते हैं, लेकिन ये भी देखें बंद गोभी खा रहे हैं। फ्रेश की भी बंद गोभी फिंचेस भी बड़े शौक से खाती हैं। तमाम बर्ड चाहे वो लव बर्ड हैं, चाहे वो आपके कोकटेल हैं, चाहे आपके वो फिंचीज़ हैं, ग्रीन फूड सब एंजॉय करते हैं। हालांकि छोटी सी फिंच है, इसकी जो लेंथ है सर से लेकर टेल तक तकरीबन 4 इंच होती है, लेकिन ये भी देखें कितने मज़े से बंद गोभी एंजॉय कर रही है। अपना और अपने बर्ड को ख्याल रखें और अपने बर्ड को गर्मियों में सॉफ्ट फूड में बंद गोभी भी लाजमी दें, मगर अपने बर्ड की खुराक का ये किस्सा बना लें। मैं हफ्ते में 2 बार दे देता हूँ और आपसे भी रिक्वेस्ट है कि हफ्ते में 2 बार अपने बर्ड को बंद गोभी दिया करें, जो बर्ड की हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी है, ताकि नेक्स्ट आइंदा सीज़न में आपके पास बर्ड अच्छी ब्रीड करे। तो मैंने ऑफर कर दिया है